हे व्हाट इज अप गाइस, सलाम। मेरा नाम है इस्माइल सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मिस्टेक। तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इंट्रो करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वीडियो में करने पहले से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आ गया तो आ जाएगा, नहीं टाइम सब्सक्राइब घंटा भी दबा दीजिए। सो लेट्स स्टार्ट। तो आज का वीडियो बेसिकली हम एक बजट पीसी बिल्ड कर रहे हैं। बजट नहीं, अल्ट्रा बजट है, जो कि 20,000 और 19,000 के आसपास आपको 20,000 25,000 देखकर सिटी के ऊपर है। और आप कहाँ से ले रहे हैं, किस जरिए से है, उसके ऊपर आपको ये प्राइस नॉर्मल 20,000 के आसपास आपको ये मिल जाएगा। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो हम पीसी बिल्ड कर रहे हैं Ryzen 3 2100G के ऊपर, जो कि एक APU प्लस GPU आई मीन APU है। APU में होता है GPU प्लस CPU होता है, जिसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड मिल जाता है। तो आपको इसमें एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी। दैट्स वाई हमारा ये बिल्ड काफ़ी बजट में आ जाता है, 20,000 के आसपास आ जाता है। CPU की बात करें 4 कोर 8 थ्रेड्स के ऊपर है, शायद देख के बोल दूंगा तो यहाँ देगा। तो 4 कोर 8 थ्रेड्स के ऊपर है। और इसकी प्राइसिंग की बात करें तो नॉर्मल आपको अगर आप ऑफलाइन लेंगे बहुत ढूंढ कर लेंगे, ढूंढ कर, और कहीं अचानक वाले के पास गए तो बहुत कम सकते हैं। ऑफलाइन की बात करें तो 7,000 कम से कम आपको मिल जाएंगे, 7,000 या तो और कम हुआ तो हो सकता है, क्योंकि अब दिसंबर का पीसी बिल्ड है ये। मैं नवंबर के एंडिंग में रिकॉर्ड करूँगा, जब से पता नहीं। तो दिसंबर का है तो ये साल की एंडिंग है, तो लोग अपना स्टॉक खत्म करते हैं साल की एंडिंग के वास्ते। तो जैसे सब हर जगह बड़े बड़े सेल्स मिलते हैं और प्राइसेस बहुत कम होते हैं। तो Ryzen 3 2100G आपको 7,000 के करीब मिल जाएगा। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारी मदरबोर्ड के ऊपर। तो मदरबोर्ड हम Ryzen 3 2100G को यूज़ करेंगे। A320M एक मॉडल नंबर है। Asus प्राइम यूज़ करेंगे हम, जो आपको ऑनलाइन मिल जाता है 4,100 में। आप ऑफलाइन सर्च करेंगे तो 4,000 में मिल जाएगा और ऑनलाइन 4,500 में शायद। तो बेस्ट बजट आई मीन हमारे साथ बजट में जैसे मैं Asus प्राइम यूज़ कर रहा हूँ, जो कि आपको अगर आप ये लेंगे तो आपको बायोस अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि Ryzen के पास फिर आपको बायोस अपडेट कैसे करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट आते हैं हम ई रैम के ऊपर। तो रैम ले रहे हैं हम सिंगल स्लॉट 8GB की। मेरी मानो तो आप जाइए डुअल स्लॉट के साथ 4GB और 4GB DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज के साथ मेरी मानी, क्योंकि मैं एक बजट पे हूँ। जैसे मैं 8GB की यूज़ कर रहा हूँ 2400 मेगाहर्ट्ज की, जो कि मुझे 5,000 और 5,500 के आसपास पड़ जाएगी। अगर आप 4GB के 2 स्लॉट्स लेंगे तो आपको करीब तकरीबन 6,500 होंगे शायद, या 6,000 तक मिल जाएंगे। 16,000 है। तो टोटल 16,000 हम 3 चीज़ों में हो गए। अब नेक्स्ट आते हैं हम हमारे PSU के ऊपर, जो पावर सप्लाई के ऊपर आते हैं, जो कि हम लेने वाले हैं 450 वाट्स का एक पावर सप्लाई कॉर्सर का है वो, जो कि आपको 2,000 के करीब आ जाएगा, 2,1900 में। ऑफलाइन में नहीं मारा तो आप सिर्फ ऑफलाइन जाइए, ऑनलाइन नहीं जाइए। ऑनलाइन आपको प्राइसेस 500 से 1,000 के ज़्यादा है। इफ़ देख लिया जाए तो Ryzen के प्राइसेस देखिए तो Ryzen 7,000 का है, आपको ऑफलाइन ऑनलाइन आपको 8,500 में मिल रहा है। MD कंप्यूटर्स और अमेजोन तो बहुत महंगा है, तो आप ऑफलाइन पे जाइए, ऑफलाइन तो बहुत ज़बरदस्त है। तो अब ये पावर सप्लाई हमने कॉर्सर का 450 वाट्स का यूज़ किया है, जो कि 2,000 रुपये में आपको मिल जाएगा, 16,000 तो नेक्स्ट आते हैं हम हमारी हार्ड डिस्क के ऊपर। तो हार्ड डिस्क में हम कोई SSD यूज़ नहीं करें। पहले तो हार्ड डिस्क सुन लीजिए। हार्ड डिस्क 1 TB की यूज़ करने वाले हैं। 3,000 की जो है नॉर्मल कौन सी भी आप ले सकते हैं। 3,000 की 1 TB वाली हार्ड डिस्क लेंगे, जो कि आपको 21,000 तक पड़ जाएगी। 21,000 अगर और सस्ता, अगर आप जो हम हार्ड डिस्क लेने वाले 3,000 पैसे 1 TB की हार्ड डिस्क लेने वाले हम, कोई SSD यूज़ नहीं होगी, क्योंकि SSD महंगी पड़ जाएगी आपको। अगर आपके पास ज़्यादा बजट है तो आप SSD के साथ जा सकते हैं, जो कि आपको 2,000 तक पड़ जाएगी। हार्ड डिस्क हम लेने वाले कौन सी भी आपको जो पसंद है, तो उसकी बात बहुत महंगी पड़ती है। तो ये देखिए आप नॉर्मल अच्छी कंपनी वाली 3,000 रुपये तक आपको ये पड़ जाएगी। सिगरेट की, हाँ सिगरेट की अच्छी है, सिगरेट अच्छी है, आपको 3,000 तक पड़ जाएगी, जो कि 3,000 कम भी हो सकती है। और अब मैं आपको कैबिनेट आपके ऊपर छोड़ता हूँ, कि कैबिनेट बजट पे कैबिनेट आप सबसे चीप वाला भी ले सकते हैं। 500 रुपये का भी ले सकते हैं, या तो 1,000 का भी ले सकते हैं, 2,000 का भी ले सकते हैं। कैबिनेट इसमें शामिल नहीं किया, क्योंकि हम बजट पे है। जैसे मैं एक नॉर्मल कैबिनेट लूँगा, इसमें 500 रुपये का। तो ग्रैंड टोटल हमारा 21,500 रुपीज़ ग्रैंड टोटल होता है। अब इसमें से हम अगर और कुछ कम करेंगे, आप थोड़ी मेहनत कर लीजिए, आप जाके दुकान फिरिए, तो आपके अगर कोई पहचाने थे तो उनके साथ जाके लिए आपको 20,000 तक कैसे नहीं पड़ेगा। 20,000 ग्रैंड
मोनेटाइजेशन में यूज़ करने वाले हैं, तो सिर्फ किस यूज़ करते हैं मोनेटाइजेशन। तो तो 20,000 तक आपको कैसे ही पड़ जाएगा। अगर आप और कम तो नहीं सकते मेरे ख्याल से, 20,000 में आपको कैसे ही पड़ जाएगा। तो आपके ईयर एंड है, बहुत कम हो गया हर जगह प्राइसेस। तो दिसंबर में आप खरीद, दिसंबर के शुरू में खरीदें या लास्ट में खरीदें, कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर दिसंबर में आपको हर जगह सेल मिलेगी और प्राइसेस कम मिल जाएंगे। तो मैं इसका बेंचमार्क 1 महीने के बाद डालूंगा, और नहीं तो नहीं डाला तो पता नहीं, मैं आपको बेंचमार्क बता दूँगा और नहीं तो मैं ही करके बता दूँगा। So that's it for this video.